नमस्कार, हिंदुस्तान न्यूज़ डेली में आप सभी का स्वागत है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आती हुई लखनऊ से। जी हां, दिन दहाड़े कोर्ट में बम फोड़ा गया। जी हां, यूपी की राजधानी लखनऊ में दिन दहाड़े बार एसोसिएशन के पदाधिकारी संजीव लोधी पर जानलेवा हमला किया गया है। इस हमले में कई वकील घायल हो गए हैं। पुलिस को 2 देसी बम जिंदा बम मिले हैं। बताया जा रहा है कि लोधी को लक्ष्य करके 3 बम फेंके गए थे, जिसमें से एक ही फटा और 2 बम बिना फटे ही रह गए। अगर ये बम फट जाते तो गंभीर रूप से हादसा बड़ा हो सकता था। इस बीच एक चश्मदीद गवाह ने 8 से 10 बम फेंके जाने की और हमलावरों के हाथ में पिस्टल होने की आशंका जताई है। संजीव लोधी के जूनियर साथी श्याम सुंदर को एजाज अहमद और आजम खान के साथ 3-4 लोग आए थे और बम हमलावर शुरू होने से पहले 3 बम फोड़े गए थे। उन्होंने कहा कि एजाज और आजम वकील के साथ ही थे। प्रमोद लोधी को चोट आई है और उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इस घटना के तुरंत बाद ही यूपी पुलिस प्रशासन काफी सदमे में आ चुका है। जी हां, पुलिस के मुताबिक हमले में वकील संजीव लोधी बाल बाल ही बच गए हैं। पुलिस इसे 2 गुटों के बीच का टकराव का मामला बता रहा है। अचानक धमाके की आवाज से कोर्ट परिसर में अफरा तफरी मच गई। मौके पर पुलिस के आला अधिकारी पहुंच ही गए थे। छानबीन की जा रही है। इस मौके पर इस घटना के बाद सीसीटीवी फुटेज के जरिए हमलावरों की तलाश की जा रही है। आज के लिए सिर्फ इतना ही। ऐसी खबरों के लिए हमारे चैनल हिंदुस्तान न्यूज़ डेली को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर करें। धन्यवाद।